ऑटो इलेक्ट्रिक में आपका स्वागत है। ये हमारे पास वैगन आ रही है। देखो चेक इंजन लाइट नहीं आ रही है, देखते हो उसका। मेरा नाम पटेल हर्ष है। ये देखो वैगन आ रही है, देखो चेक इंजन लाइट और सीएनजी कंपनी फिटिंग है, वो नहीं आ रहा है। सीएनजी की स्विच ऑन हो रही है, पेट्रोल सीएनजी वाली। ये देखो चेक इंजन लाइट नहीं आ रही, मोबिलाइजर का लाइट भी नहीं आ रहा है। यहाँ पे मोबिलाइजर का लाइट आएगा वो भी नहीं आ रहा है, चेक इंजन लाइट भी नहीं आ रहा है। तो आज हम टेस्ट करेंगे उसका, रिले बिले सब कुछ चेक करेंगे उसका पहले। तो हाँ चालू करते हैं, चाबी ऑन करके सब फ्यूज़ चेक करते हैं। पहले नीचे वाले चेक कर लेते हैं, बाद में ऊपर वाले चेक करते हैं कौन सा फ्यूज़ ख़राब है वो। ये देखो हमारे पास फ्यूज़ बॉक्स का कवर का अंदर का है। ये ऊपर क्या लिखा है, स्टॉप, ब्लोअर, स्टार्टर, सिग्नल, एसी, मतलब फॉग लैम्प, टेल लाइट, एबीएस मीटर, कॉइल वो चेक करना पड़ेगा, वाइपर और इग्निशन वाला भी चेक करना पड़ेगा। इग्निशन तो ऑन हो रहा है, पावर वाला तो सब कुछ देख लेंगे एक बार। और ये डॉम है, हॉर्न, ये सब कुछ। ये इग्निशन 10 नंबर वाला ये एक चेक करना पड़ेगा, लास्ट में है वो ये। और एक ये ऊपर वाला और ये 3 चेक कर लिए। सीएनजी वाला चेक कर लेंगे, चेक कर लेते फ्यूज़। और बाहर वाला का तो फ्यूज़ बॉक्स ही नहीं है, वो पहले बाहर का चेक कर लेते हैं। ये चाबी ऑन रखी है मैंने। ये देखो हमारा टेस्ट लैम्प चालू है, ओके है, स्विच ऑन है। और हम नंबर वाइज फ्यूज़ चेक करेंगे। ये हमारा फ्यूज़ ओके है, दूसरा भी ओके, तीसरा भी ओके, चौथा भी ओके, पाँचवा भी ओके, छठा भी ओके है, सातवां भी बराबर है। ये देखो ये फ्यूज़ पूरा है। आज हम उसको निकाल लेंगे, देखते हैं दिख रहा है बराबर। ये फ्यूज़ हमारा उड़ गया है, देखो कैसे दिख रहा है। आज हम नया फ्यूज़ डालेंगे अंदर, देख के पहले अंदर का भी फ्यूज़ चेक कर लेते हैं पूरा। इग्निशन ऑन ही है हमारा, ये देखो हमारा इग्निशन ऑन है। अब इसको भी हम फ्यूज़ चेक कर लेते हैं अंदर, कोई ख़राब तो नहीं है। ये देखो ये हमारा फ्यूज़ बॉक्स है, सब चेक कर लेंगे एक बार। ये ऑन है, ये भी चालू है। हमारा नंबर वाइज फ्यूज़ चेक करना पड़ेगा। ये भी सीएनजी का है। और ये सेंट्रल लगो चेक कर लेने का थोड़ा। ये देखो ओके ओके। बाहर वाला एक खराब था, वो एक बार चेक कर लेंगे। ये स्टार्टर का फ्यूज़ है और इसके ऊपर ये हमारा ओके है, सब फ्यूज़ ओके है। एक आगे का वो 10 नंबर का आज हम उसको अब ये फ्यूज़ नया डालेंगे अंदर। फ्यूज़ डाल दिया अंदर। ये दूसरा मेरे पास फ्यूज़ है, ये मेरे पास दूसरा फ्यूज़ है, आज उसको हम डालेंगे। ये हमारा वोडल फ्यूज़ था, ये हम डालेंगे। ये देखो हम फ्यूज़ डाल रहे हैं अंदर। पहले इग्निशन बंद कर देंगे, इग्निशन बंद कर दिया हमने। ये हमने फ्यूज़ डाला है। ये देखो चाबी चालू कर, चाबी चालू कर, गाड़ी से चलना मार। ये हमारा देखते हैं फ्यूज़। अब चेक इंजन लाइट आती है कि नहीं आती है वो। अब हम उसको टेस्टिंग लैंप से भी चेक करेंगे एक बार फ्यूज़। नहीं आ रही है, देखो इग्निशन ऑन करने पे
फिर से देखिएगा, ये हमारा टेस्ट लैम्प है। इग्निशन ऑन करने के बाद ये देखो, ये देखो, अब देखेंगे इग्निशन ऑन करके। ये देखो कैसे हिल रहा है। ये हमारा फ्यूज बारम्बार उड़ा देता है। हमारा फ्यूज हो गया। अब देखेंगे वायरिंग भी इसका टेस्ट करेंगे, वो बारम्बार फ्यूज उड़ जाता है बार बार। देखते हैं एक बार कैसे उड़ता है वो। ये देखो हमारा फ्यूज फिर से वायरिंग कहाँ से शॉर्ट है, इसके लिए वो फ्यूज फिर से ख़राब हो गया। देखो उड़ गया। हमने सब सेंसर के वायर निकाल के देख लिए, देखो फिर भी उड़ रहा है। ये सब CNG के यहाँ पे टोटल बॉडी के एरमा सेंसर के यहाँ पे ये सेंसर सब निकल के, ये भी निकल के चेक किया है। फिर आज हम उसका पूरा वायरिंग, उसका फ्यूल का रिले भी देखो बाहर निकल लिया है, तो भी उसका फ्यूज उड़ रहा है। तो अब हम उसको पूरा वायरिंग बाहर निकालेंगे, कहाँ से शॉर्ट है वो देखेंगे। क्योंकि मेन फ्यूज शॉर्ट हो रहा है, मतलब कहाँ से सेंसर का वायरिंग कहाँ से शॉर्ट होगा, तब हम उसको देखिए एकदम पूरी तरह से कहाँ से शॉर्ट है वो, तब हम उसकी पूरी वायरिंग बाहर निकाल लेते हैं। ये देखो मैं थोड़ी निकाल ली है, ये देखो। और आज हम पूरी वायरिंग बाहर निकाल लेंगे। दूसरी वीडियो में मिलते हैं। हमने पूरा वायरिंग निकाल लिया है, नीचे से ऊपर से ये बैटरी सब कुछ खोल लिया है। पूरा वायरिंग निकल लिया हमने नीचे से। ये फ्यूज बार-बार उड़ रहा था। पूरा नीचे वायरिंग ले लिया हमने। यहाँ पे शॉर्ट हो रहा था नीचे। ये देखो ये वायर टूटा है, ये दिख रहा होगा आपको। ये वायर देखो ऊपर शॉर्ट हो रहा था। ये देखो ये हमने ये भी टूट गया था। और ये देखो ये देखो ये और ये 3-4 वायर बॉडी में टच हो रहे थे। ये पूरा हमने वायरिंग नीचे लिया है। ये देखो पूरा वायरिंग, ये वायर ऊपर है एक, ये देखो ये वायर है जो हमने पूरा नीचे ले। ऊपर जाके देखा था कहाँ पे शॉर्ट हो रहा था। ये देखो यहाँ पे घिस रहा था, यहाँ पे ये देखो यहाँ पे दिख रहा होगा आपको, घिसा हुआ। देखो यहाँ पे शॉर्टिंग हुआ, यहाँ पे देखो, यहाँ पे घिस के देखो कैसे मट्टी जैसा हो रहा है। देखो यहाँ पे पूरा घिस रहा है, तो देखो कैसे दिख रहा है। थोड़ा क्लीन करता हूँ, जूम करता हूँ। ये देखो यहाँ पे सॉकेट की, यहाँ पे ये देखो यहाँ पे वायरिंग था पूरा, ये हमने पूरा निकल लिया है। अब हम उसका वायरिंग जॉइंट कर देते पहले ये वायर से। ये देखो ये वायर भी शॉर्ट था, ये देखो यहाँ पे ये बॉडी में यहाँ पे टच हो रहा था पीछे, टोटल बॉडी के पीछे। अब हम उसको वायरिंग को कर देंगे पूरा कंप्लीट। ये देखो पूरा निकल है यहाँ से, बैटरी पूरा निकल लिया है। ये हमने निकाला पूरा वायरिंग। हम नीचे जाके उसको कंप्लीट कर देंगे। इसको वायरिंग कंप्लीट कर देते पहले नीचे से। ये हमने पूरा वायरिंग जॉइंट कर दिया है। ये देखो ये हमने पूरा वायरिंग जॉइंट कर दिया है पूरी तरह से, एकदम सही तरह से। ये देखो यहाँ पे भी जो ऊपर वायर शॉर्ट हो रहा था वो भी जॉइंट कर दिया है। ये देखो पूरे एकदम सही तरह से, एकदम परफेक्ट वायर जॉइंट करना है सामने।
ये देखो वायरिंग एकदम परफेक्ट कर दिया है। अब हम उस पर टैप मार के और ये स्लो लगा लेंगे ऊपर, तो फिर ऊपर अच्छा हो जाएगा। तो पहले लगा लेते हैं पूरा स्लो ब्लो और सब ओके कर देते हैं टैपिंग करके, फिर ऊपर वायरिंग खींच लेते पूरा। ये हमने सब कुछ कर लिया है, वायरिंग सब कुछ अच्छी रीतना ये पूरी रीतना ये कर दिया है पूरा वायरिंग। ये हमारा फ्यूज जो बारम्बार उड़ रहा था उसको हम चेंज कर देंगे। अब डाल के देखते हैं। ये देखो लास्ट नंबर वाला हमारा फ्यूज था। अब चाबी ऑन करके देखेंगे। बैटरी सब कुछ लगा लिया है, रिसियम का वायर जो निकला था सब कुछ। ये देखो चेक इंजन लाइट आ गई। ये लाइट हाँ, वो स्पार्क होके फिर फ्यूज हो जाता है। ये देखो हाँ, ये हम सीएनजी पे डायरेक्ट कर रहे हैं, पेट्रोल पे स्टार्ट नहीं होती इसके लिए। ये देखो सीएनजी कर दिया है हमने। ये देखो हमारी गाड़ी स्टार्ट हो गई है। ये देखो वायरिंग का प्रॉब्लम था, पूरा वायरिंग सॉल्व किया हमने। ये देखो ये देखो यहाँ बरोबर चारो भाई यहाँ बरोबर पेट्रोल बैंक पानी और लग फट हमने फुल कर दिया। ये देखो हमारा फ्यूल एकदम अच्छा है, हमने डाला था। ये देखो पूरा कर दिया, फिर एक बार बंद करके चालू कर दिया गाड़ी। पूरा वायरिंग कंप्लीट कर दिया है। तो देखो बंद करते हैं गाड़ी, इग्निशन ऑन कर दिए। ये देखो अब सीएनजी पे करते पहले। ये देखो सीएनजी पे कर रहा हूँ मैं। सीएनजी पे हो गया है। अब सेल मार के देखेंगे। ये देखो चेक इंजन लाइट भी चला गया, सब कुछ चला गया। ये देखो पहले इमोबिलाइजर का लाइट नहीं आता। ये देखो अब फिर से हम गाड़ी बंद कर देते हैं। ये देखो जो इमोबिलाइजर की लाइट नहीं आ रही थी वो भी आ गई, चेक इंजन लाइट भी आ गई, सब कुछ आ गया, सीएनजी की लाइट भी आ गई। थैंक यू, बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।